शिमला इंडिया में हिमाचल प्रदेश स्टेट में लोकेटेड है, जो इस स्टेट का सबसे बड़ा शहर है। शिमला एक ऐसी जगह है जो ब्रिटिशर्स को इतनी पसंद आई थी कि इंडिया में ब्रिटिश रूल के टाइम पर उन्होंने इसे इंडिया की समर कैपिटल बना दिया था। शिमला को पॉपुलरली क्वीन ऑफ हिल्स भी कहा जाता है, जहां हर साल डोमेस्टिक और इंटरनेशनल टूरिस्ट इस ब्यूटीफुल हिल स्टेशन को विजिट करने आते हैं, क्योंकि शिमला फेमस है अपने ब्यूटीफुल माउंटेन्स के लिए। यहाँ के देवदार ट्रीज, कॉलोनियल आर्किटेक्चरल बिल्डिंग्स, अमेजिंग सनसेट्स, टेम्पल्स, टॉय ट्रेन्स और यहाँ की स्नोफॉल शिमला को एक परफेक्ट टूरिस्ट डेस्टिनेशन